हेलो दोस्तों, कैसे हो गाइस। आपके लिए एक और न्यू वीडियो हाजिर है, बहुत ही कमाल के विलेज के व्यूज़ की और हमारे देहाती जानवरों की। दोस्तों, बहुत ही खूबसूरत और बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाली है। वीडियो को आखिर तक ज़रूर वॉच करना है, वीडियो को स्किप नहीं करना है। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पे न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। दोस्तों चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। वीडियो स्किप मत करना है, अच्छी लगे तो दोस्तों के साथ भी शेयर कर देना है।